भून लेना और अदरक को छील कर टुकड़ों में कट करके एक जार में डालकर ब्लेंड कर लेना। फिर इसके बाद एक पैन में 1 चम्मच घी डालकर ऊपर से अदरक का पेस्ट डाल देना और अच्छे से भून लेना। और जब ये भुन जाए तो इसमें 300 ग्राम गुड़ को डाल देना और अच्छे से मेल्ट कर लेना। फिर इसमें थोड़ा सा काला नमक, थोड़ी सी हल्दी और थोड़ी सी काली मिर्च डालकर अच्छे से पका लेना। और जब ये इस कंसिस्टेंसी में आ जाए तो इसको एक बटर पेपर पर इस तरह से कैंडी शेप में डाल देना और सूखने के बाद इन्हें स्टोर करके रख लेना। सिर्फ एक कैंडी खाने से खांसी जुकाम की 75 साल तक छुट्टी। तो इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा सबके साथ शेयर कर देना ताकि सबका भला हो जाए।